हेलो दोस्तों, मैं राजीव कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल राज टाइपिंग सेंटर में। और आज देखिए यहां पर मेरे सभी महारथी उपस्थित हुए हैं बेल्ट्रॉन डीओ 2024 का एग्ज़ाम देने के लिए, यानी कि टाइपिंग टेस्ट देने के लिए। और आज का जो टाइपिंग टेस्ट है वो बेस्ड है हिंदी पे, ठीक है। तो जो भी बच्चे हिंदी में मैक्सिमम स्पीड लाएंगे वो बनेंगे राज टाइपिंग सेंटर के 5 महारथी, है ना। उन 5 महारथियों को मैं सम्मानित करूंगा पुरस्कार से, ठीक है। तो सबसे जो महत्वपूर्ण बात है वो जो आपका इंटरफेस दिया गया है, सेम इंटरफेस आपका रहेगा एग्जाम में भी, ठीक है। तो जो भी टेस्ट आप लोग दे रहे हैं वो ये समझ कर देंगे कि हम लोग एग्जाम हॉल में बैठे हुए हैं और आज मेरा बेल्ट्रॉन डीओ का एग्जाम है। और अगर डिस्क्वालीफाई होते हैं तो मेरा एग्जाम जो है वो खत्म होता है, मेरा चयन नहीं होगा, ठीक है। तो ये समझ के टेस्ट दीजिएगा। टेस्ट का मतलब यही होता है कि आपको वो माहौल प्रदान करना जो कि आपको वहां पे रहेगा, ठीक है। तो क्या सभी लोग तैयार हैं टेस्ट के लिए? फिर से बोलिए, तैयार हैं? चलिए, बहुत है। देखिए मेरे बच्चे बहुत ही उत्साहित हैं टेस्ट देने के लिए, ठीक है। तो चलिए हाथ रखिए, रख लिए सभी कोई हाथ? चलिए स्टार्ट कीजिए। और टाइपिंग में इतना शोर कीजिए, इतना शोर कीजिए, लगे कि 60 बच्चा बैठ के एग्जाम दे रहा है।